इनक्यूबेटर और हैचरी मशीन से घर पे ही इनकी फार्मिंग की गई है। तो हमने सोनाली और देसी बच्चे का खुद की फार्मिंग की है घर पे। और ये कितने डिफरेंट कलर के हैं। और ये देसी का है और ये बच्चा जो है सोनाली के हैं, जो कि घर पे ही इनको मैन्युफैक्चरिंग किया गया है अंडे से। ये देसी मुर्गे हैं जो कि हम लोगों ने घर पे पाल रखे हैं। और इसका जो हम लोगों ने फार्मिंग किया था खुद से इनक्यूबेटर मशीन में रख के, इन छोटे छोटे अंडों को रख के ये बच्चे निकाले गए, जो कि देसी अंडे के हैं और कड़कनाथ और सोनाली के भी हैं।